ये देखो रोड पे अक्सर गाड़ियाँ इस तरह पत्थर रखते हैं। इन पत्थरों को हटाना चाहिए, हमें ये इस तरह नहीं करना चाहिए। अभी इस रोड पे पत्थर रखा हुआ पुल नया बना है, देखिए मनाली रोड में कहीं कहीं रफ रोड है, लेकिन अक्सर रोड बहुत अच्छा बना है। अब आप घूमने आ सकते हैं। अभी अक्टूबर की आज 29 तारीख है। देखिए 29 तारीख को मनाली रोड में थोड़ा ही अजीब ये बहुत अच्छा बना है। आप भी मनाली रोड में आ सकते हैं। ये अभी चट्टान टूटने वाला है इस साल। अभी इनका काम रुक गया है ठंड की वजह से। इसमें थोड़ा बहुत बर्फ इसको गंगला बोलते हैं। ये जो चट्टान से चला के लाया है गंगला बोलते हैं। अभी यहाँ से मैं थोड़ी देर बाद जाके रोड आएगा, पक्का रोड, अच्छा रोड है। थोड़ा ध्यान से चलाना है आपको गाड़ी यहाँ पे, क्योंकि गाड़ी का कंडीशन ख़राब हो जाता है। इसमें अक्सर 1-2 गियर में ही चलाना है और मोड में हमेशा स्लो चलाना है। गाड़ी का मीडियम में मोड में गाड़ी को कंट्रोल कम होता है। अभी जो नया ब्रिज बना है, पहले इस साइड इसके नीचे से जाते थे। अभी ये नया ब्रिज बना बिल्कुल रोड पर इसमें 100 मीटर कट हो गया शायद। पहले रोड नीचे से थे, बहुत नीचे बड़ा नदी है, छोटा सा बहुत ही अच्छा पुल बना है। नज़ारा फोटो शॉट के लिए बहुत अच्छा है। तो आप लोग आ सकते हैं अक्टूबर के महीने। ये बस विंटर ऑटम शुरू हो गया, ऑटम ख़त्म होने वाला है, अब विंटर शुरू होने वाला है। तो देखिए पानी जम गया है बिल्कुल। कुछ जगहों पे भी आप देख सकते हैं ठंड का निशानी है ये। बाकी सूरज ठीक ठाक है, आज ज़्यादा हवा चल रहा है। जहाँ जहाँ पानी है वहाँ जमे हुए हैं। देखिए बर्फ़ बिल्कुल, ये पानी है, पानी जमा हुआ है। चेक होना चाहिए गाड़ियों का। फिर से रोड अच्छा आ गया, पक्का रोड। इसके बाद आएगा पंग, छोटा सा। यहाँ पे होटल्स वगैरह है रहने के लिए। होटल्स अभी अक्सर होटल्स बंद हो चुका है, क्योंकि अक्टूबर की एंडिंग में बंद हो जाते हैं। और यहाँ पे पुलिस का शेड भी है, पुलिस हाईवे पेट्रोलिंग वाले भी हैं। ये देखो पंग में होटल्स है। ये देखो रोड पे अक्सर गाड़ियाँ इस तरह पत्थर रखते हैं। इन पत्थरों को हटाना चाहिए, हमें ये इस तरह नहीं करना चाहिए। अभी इस रोड पे पत्थर रखा हुआ है, मैं इसको हटाऊंगा जाके।
वहाँ पे रखा हुआ है देखो। अक्सर गाड़ियाँ इस तरह पत्थर रखते हैं, इससे गाड़ियाँ मोड़ में इस तरह पत्थर रखने से एक्सीडेंट हो सकता है। बहुत ही ड्राइवर्स गलती करते हैं। दे शुड नॉट डू दिस प्लीज।